رسول الله نحمد الله حمدا كثيرا طيبا والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم إياكم ومحدثات الأمور او كما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ محترم بزرگ اور دوستو، آج کے بیان کا عنوان ہے اسلام میں رجب کی شرعی حیثیت۔ رجب کا مہینہ شروع ہو گیا ہے جو اسلامی تقویم ہجری کیلنڈر کے اعتبار سے ساتواں مہینہ ہے۔ رجب کے اس مہینے میں امت افراط و تفریط کا شکار ہے، یعنی اس مہینے کے اندر بہت ساری ایسی چیزیں ہم لوگوں نے ایجاد کر ڈالی کہ جن کا قرآن و سنت سے کوئی ثبوت نہیں ہے، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم ان تمام چیزوں کو اسلام سمجھ کر کے اور دین سمجھ کر کے کرتے ہیں، حالانکہ جن کا تعلق ہی نہیں ہے اسلام سے، جن کا ثبوت ہی نہیں ہے قرآن و حدیث سے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، آپ کے صحابہ کرام سے، تو وہ چیز کیسے قابل قبول ہو سکتی ہے یا وہ چیز کیسے دین ہو سکتی ہے؟ انہی چند چیزوں کا تذکرہ کرنا اور اپنی اصلاح کرنا اور امت کے اندر جو یہ خرافات پھیلی ہوئی ہیں ان کا سد باب کرنا مقصد ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں لوح محفوظ میں وقت کا اندازہ لگانے کے لیے مہینوں کی تعداد مقرر کی گئی۔ آج ہم کہتے ہیں کہ میں اتنے سال کا ہو گیا، میری یہ عمر چل رہی ہے، فلا سال فلا مہینہ فلا دن چل رہا ہے، یہ سب کہاں سے ہے؟ یہ سب من جانب اللہ ہے، اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں اس کا تذکرہ فرمایا، ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں مہینوں کی تعداد 12 ہیں، 12 مہینوں سے مل کر کے ایک سال بنتا ہے، اور آدمی سال سے ہی اندازہ لگاتا ہے، ایک سال، دو سال، 20 سال، 50 سال، 100 سال، 200 سال، 500 سال۔ تو اس لیے فرمایا گیا کہ مہینوں کی تعداد 12 ہیں، اور 12 مہینوں سے مل کر کے ایک سال بنتا ہے، اور اسی سے ہمارے تمام کام کاج، شیڈول، عمریں، حج، روزے، زکوٰۃ، نماز سب اسی سے ریلیٹڈ ہیں، سب کا تعلق اسی سے۔ تو فرمایا کہ مہینوں کی تعداد 12 ہیں، البتہ ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں، منہا اربعات حرم، ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے ایسی ہیں کہ جن کا خصوصی مقام و مرتبہ ہے۔ اب آگے قرآن کریم میں ان کا تذکرہ نہیں ہے، حدیث میں ان کی صراحت کی گئی، تشریح کی گئی کہ وہ 4 مہینے کون سے ہیں، ذی قعدہ، ذی الحج، محرم اور رجب۔ 3 مہینے مسلسل ہیں، لگاتار ہیں، اور 1 مہینہ رجب ہے۔ تو یہ 4 مہینے وہ ہیں کہ جو حرمت والے ہیں، اسلام نے ان کی حرمت کو باقی رکھا۔ زمانہ جاہلیت میں بھی اہل عرب ان مہینوں کی تعظیم کیا کرتے تھے، تعظیم سے مطلب یہ ہے کہ وہ ان مہینوں میں جنگ و جدال کو، لڑائی کو بند کر دیا کرتے تھے۔ اس لیے اہل عرب کے یہاں اس مہینے کے کئی سارے نام بتائے جاتے ہیں۔ رجب ترجیب سے بنا ہے جس کے معنی عظمت کے ہیں، لڑائیاں چلی آ رہی ہیں، مگر جب رجب کا مہینہ آتا تھا تو وہ لوگ بند کر دیا کرتے تھے کہ اس مہینے کوئی لڑائی نہیں ہوگی، کوئی جھگڑا نہیں ہوگا، اس کی تعظیم کی وجہ سے۔ اس کا ایک نام اسم بھی ذکر کیا جاتا ہے، بہرا، یا
यानी इस महीने में असलहे और लड़ाई वगैरह की आवाज़ नहीं आया करती थी। लड़ाइयाँ चल रही हैं, तलवारें चल रही हैं, कोई असलहा चलाया जा रहा है, तो इस महीने में उस चीज़ की आवाज़ नहीं आया करती थी, इसलिए इस महीने को असम भी कहा गया। ऐसे ही इस महीने को अल असब भी ज़िक्र किया गया। अहले अरब का अकीदा यह था कि इस महीने में अल्लाह की रहमत बहाई जाती है, बहुत रहमतें उतरती हैं, तो अल असब भी इसका ज़िक्र किया गया। ऐसे ही रजम, अहले अरब का अकीदा यह था कि इस महीने में शैतान को अल्लाह की तरफ से मारा जाता है। आप सोच रहे होंगे कि वो तो सब कुफार थे, तो उनके ये अकीदे कहाँ से थे, है ना? हम सब ने पढ़ा है कि बैतुल्लाह के अंदर तो 360 बुत रखे हुए थे, तो अल्लाह की रहमत बहाई जाती है, अल्लाह की तरफ से शैतान को मारा जाता है। इस बात को अच्छे तरीके से समझ लीजिए, बावजूद ये कि अहले अरब बुतों की पूजा करते थे, 360 बुत हरम के अंदर रखे हुए थे, मगर इसके बावजूद उनका अकीदा ये था कि इन सब से बढ़कर एक अल्लाह है। क्योंकि अहले अरब जो है वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं, औलाद से हैं, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से अहले अरब का सिलसिला नसब चला है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के बारे में हुक्म हुआ अल्लाह तबारक व तआला का कि मेरी मर्ज़ी पे अपने बेटे को ज़बह कर दो। ज़बह करना चाहा, बेटा ज़बह नहीं हुआ, ये अल्लाह की तरफ से एक आजमाइश थी। फिर उसके बाद हुक्म हुआ कि बीवी को और बेटे को अरब के अंदर जो उस वक़्त बेआबो गया, दूर दूर तक किसी पानी का, हरियाली का, पेड़ पौधों का नामो निशान नहीं था, सिर्फ चटियल मैदान पथरीला इलाका, वहाँ छोड़ के आ जाओ। कहाँ जाओ? मुल्क शाम, मुल्क शाम चले जाओ, छोड़ दो उनको वहाँ। तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को वहाँ छोड़ा, जमजम का वाक़ पेश आया जो अल्लाह तबारक व ताला ने उनकी तड़प दे करके पैदा किया। आज जो सफ़ा मरवा पर सही की जाती है वो एक रुकन बनाया गया हज उमरे का। हज़रत इस्माईल बड़े हुए, फिर उनकी क़ुरबानी वाला वाक़या पेश आया, फिर उसके बाद बैतुल्लाह को दोबारा तामीर करने का वाक़या पेश आया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में जब तूफ़ान आया तो पूरा बैतुल्लाह गिर गया था, उसके नामो निशान ख़त्म हो गए थे, तो फ़रिश्ते आए और निशान लगाया कि पहले यहाँ बैतुल्लाह था नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में और उससे पहले, लिहाजा आप उसी पर इसको दोबारा तामीर कीजिए। तो दोनों बाप बेटों ने मिलकर के बैतुल्लाह को तामीर किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक बीवी वो शाम में थी, तो वो आते जाते रहते थे। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम बड़े हो गए तो उन्होंने, पहले अरब में ऐसा था, लोग क्योंकि आबादी तो बिल्कुल भी नहीं थी अरब में, बिल्कुल आबादी नहीं थी, सिर्फ एक कह लो चटियल मैदान या एक जंगल था, जैसे राजस्थान के आप किसी रेगिस्तानी इलाके में चले जाओ जहाँ कुछ भी नहीं है। तो जब वाकयाए जमजम पेश आया और एक पानी का वहाँ पर कुआं हो गया के एतबार से, पानी का जमाव हो गया, तो जो गुजरने वाले कबीले थे वहाँ से, जो सफ़र करते रहते थे, कोई मुल्क शाम जाता था, कोई मुल्क यमन जाता था, कोई इराक जाता था, कोई ईरान जाता था, तो जो गुजरने वाले काफिले थे वो पानी दे करके वहाँ रुकते गए। और पानी भी इतना मीठा, साफ़ शफाफ, हुजूर ने फरमाया कि ये प्यासे की प्यास बुझाता है और भूखे को पेट भर देता है। जमजम पी लो, आपको खाने की नौबत ही नहीं आएगी, उसकी भूख ही आपको महसूस नहीं होगी। तो इसलिए जो इधर उधर जो काफिले थे जो सफ़र कर रहे थे, उन्होंने वहीं डेरा डाल दिया और एक छोटी सी आबादी वहाँ हो गई। तो वो जो काफिले थे यहाँ से वहाँ से उठ कर के, तो उन्हीं में से एक ख़ानदान के अंदर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने शादी की। शादी की, बच्चे हुए, आगे औलाद हुई, फिर आगे औलाद हुई, फिर आगे औलाद हुई, तो इस तरीके से उनसे चलते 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 आज इतना बड़ा मुल्क सऊदी, बल्कि अब तो सऊदी डिवाइड हो गया, तकसीम हो गया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हिजाज, बल्कि जज़ीरतुल अरब, अब तो उसमें से सूडान जो है सूडान बन गया और कई सारे ममालिक बन गए उसमें से।
नहीं तो जजीरतुल अरब इतना बड़ा था कि जितना कभी पहले हिंदुस्तान हुआ करता था। अब इसमें से पाकिस्तान भी बन गया, बांग्लादेश भी बन गया, अफगानिस्तान भी बन गया, कई सारे ममालिक बन गए। तो यही हाल पहले जजीरतुल अरब का था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, बहुत बड़ा था जजीरतुल अरब। तो उनकी जो नस्ल थी हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की, उससे पूरा मक्का और उसके आसपास फिर दूर दराज तक आबादी बढ़ना शुरू हुई और इस तरीके से एक अलग मुल्क कंट्री वजूद में आई। तो जो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद थी जो उनसे आगे चली, वो सब के सब मुवाहिद थे, एक अल्लाह को मानने वाले थे, क्योंकि वो तो नबी थे, आगे नबी की औलाद में उनके सिलसिले में अल्लाह ताला मुवाहिद ही पैदा करेगा। तो तौहीद कहीं ना कहीं उनके जहनों में थी। ये तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के तकरीबन 300 या 500 साल पहले अरब का एक आदमी ईरान गया और वहाँ जो उसने बुतों की पूजा देखी उसको अच्छा लगा, तो वहाँ से ख़रीद के लेकर के आ गया और मक्का में उसने उठा करके रख दिया। वहाँ से बुत परस्ती की इब्तिदा हुई अहले अरब में, नहीं तो उससे पहले वो मुवाहिद थे और उसी की वजह से उनके जहनों में ये बात बैठी हुई थी, भले ही के 360 बुत रखे हुए हैं मगर फिर भी एक अल्लाह है इन सब से बढ़ करके। तो उनका वहदानियत का अकीदा था मगर साथ में बुतों की पूजा वाला जो अकीदा मिल गया था, इसकी वजह से उनका ईमान ख़राब हो गया था और वो तौहीद पर बाकी नहीं रहे थे। इसलिए उलमा ने फरमाया कि जो फतरतुल वही का ज़माना जिसको कहा जाता है, एक नबी से लेकर के दूसरे नबी तक के दरमियान का जो फ़ासला है, उस फासले में जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से लेकर के हुजूर तक का तकरीबन 600 साल कम व बेश, 25 कम 600 साल का ज़माना है, तो इस 600 साल के ज़माने में जिस बंदे ने अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं किया, भले ही वो अल्लाह पर ईमान लाया नहीं लाया लेकिन उसे मुसलमान समझा जाएगा, उसने शिर्क नहीं किया। अल्लाह को पहचाना नहीं पहचाना एक अलग बात है, लेकिन शिर्क नहीं किया तो उसको मुसलमान समझा जाएगा। इसीलिए जहां हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन के बारे में आता है कि वो काफिर थे या मुसलमान थे, आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब काफिर थे या मुसलमान थे, तो वहाँ उलमा यही कहते हैं कि अगर उनसे बुतों की पूजा का सबूत मिल जाए तो वो तो शिर्क हो गया, लेकिन अगर ये सबूत नहीं मिलता कि उन्होंने कभी बुतों की पूजा की थी तो हम उनको मुवाहिद समझेंगे, मुसलमान समझेंगे। और इसका कोई सबूत नहीं है, ना करने का है और ना करने का है। इसलिए उलमा कहते हैं कि खामोश रहो इस सिलसिले में, हुज़ूर के दादा वालिदैन के बारे में खामोश रहो, कुछ भी मत बोलो, यूं था वूं था कुछ भी मत बोलो, अल्लाह बेहतर जानता है। जब हमारे पास कोई प्रूफ नहीं है तो बहस कैसे करेंगे हम, ठीक है। तो हाँ, बात ये चल रही थी। तो इसलिए अहले अरब के अंदर बावजूद ये कि मक्का के अंदर 360 बुत रखे हुए थे मगर फिर भी वो इस बात के कायल थे कि इन सब से बढ़ कर के एक अल्लाह है, इस बात के कायल थे वो। तो इसलिए रजब को रजम कहते थे, वो इस वजह से कि अल्लाह की तरफ से शैतान को मारा जाता है इस महीने में, अल्लाह की तरफ से रहमत बहाई जाती है इस महीने में, तो इसके कई सारे नाम रखे हुए थे। जहाँ तक बात है कि रजब के इस महीने की कोई खुसूसी फजीलत है या नहीं, कुरान और हदीस के हवाले से सिर्फ दो चीज़ें मिलती हैं जिनमें से एक पुख्ता है और एक उतनी यकीनी दर्जे की नहीं है। पहली चीज़ जो यकीनी है वो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इसका तज़करा कुरान करीम में फ़रमाया और इसे अशहुरे हुरुम में से करार दिया, चार हुरमत वाले महीने। तो जब अल्लाह तबारक व तआला ने इसका खुसूसी ज़िक्र किया तो ये बात मालूम हो गई, साबित हो गई कि बकिया आठ महीनों के मुकाबले में इसकी खुसूसी फजीलत है। अब वो क्या है क्या नहीं है वल्लाहु आलम। तो ये तो यकीनी बात है दूसरे महीनों के मुकाबले में जब अल्लाह तबारक व तआला ने तज़किरा किया, मिन्हा अरबातुन हुरुम ज़ालिका दीनुल क़य्यिम, जो हम बता रहे हैं वही सीधा रास्ता है, फ़ला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अन्फुसकुम, तो इस महीनों में, इन चार हुरमत वाले महीनों में अपनी जानों पर ज़ुल्म ना करो।
अब जुल्म करने का एक मतलब तो यह है कि आप लड़ाई झगड़ा शुरू कर दें, जैसा कि अहले अरब में हुआ ही करता था, लड़ाइयाँ चली आ रही हैं, तो अल्लाह ने मना किया रुक जाओ, अब अपनी जानों पे जुल्म ना करो। या दूसरा जुल्म करने का मकसद आज के ज़माने के अतबार से यह भी है कि हमने गलत चीज़ें जो इस महीने के अंदर घुसा दी हैं इस्लाम के नाम पर, दीन के नाम पर, जो हमको जहन्नम में ले जाने वाली हैं, ये भी तो अपने ऊपर जुल्म है। वला तुल्कु बैदिकुम इला तहलुका, अपने आप को हलाकत में ना डालो। तो जिस चीज़ का सबूत नहीं अगर उसको दीन समझ करके किया जाएगा तो जाहिर सी बात है वो तो जहन्नम में ले जाने वाली है। हदीस में फरमाया गया मन अहदसा फी अमरिना हाजा लैसा मिनहु, जो दीन के अंदर ऐसी बात लेकर के आए जिसका हमसे सबूत नहीं है, फहुवा रद्दुन, रद्द कर दिया जाएगा। इय्याकुम व मुहदसातुल उमूर, दीन में नई नई बातें पैदा करने से बचो। यहाँ ये बात भी याद रख लीजिए कि मुराद यहाँ पर वही नई बातों का पैदा करना है जिन्हें दीन समझ करके किया जाए। नहीं तो आप बोलोगे ट्रेन बन गई तो ये भी क्या बिदत है, जहाज़ बन गया सवारी हो रही इसमें तो क्या ये भी बिदत है, लोग पैंट शर्ट पहन रहे हैं, हाथों में घड़ियाँ पहने हुए हैं, मोबाइल फ़ोन टच लिए हुए हैं, तो क्या ये भी बिदत है, ये भी तो नई चीज़ है ना। नहीं, मतलब इसका यह है कि जिस चीज़ को हम दीन समझ करके करें वो बिदत है, वो गलत है, उससे मना किया गया है। बाकी तो क़यामत तक न जाने कैसे कैसे आविष्कार, नई नई टेक्नोलॉजी आएगी, फ़ायदा उठाओ। कोई चीज़ अपनी ज़ात के अंदर बुरी नहीं होती, इस्तेमाल के ऊपर बात होती है। चाकू से आप गला काटो या सेब काटो या सब्ज़ी काटो, आपकी मर्ज़ी के ऊपर है। मोबाइल फ़ोन से आप बात करो या तो गलत चीज़ें देखो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो इसलिए ये चीज़ें मना नहीं है, मना वो चीज़ है नहीं है और दीन समझ करके उसको किया जा रहा है। अब वो क्या चीज़ें मैं आगे जिक्र करूँगा। तो जुल्म करने का एक मतलब ये भी है जो कहा गया फ़ला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अन्फुसकुम, कि इन महीनों में अपनी जानों के ऊपर जुल्म ना करो। तो एक मतलब जहाँ ये है कि लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, दूसरा मतलब ये है गलत चीज़ें पैदा करके अपने आप को जहन्नम का ईंधन नहीं बनाना है। अब वो चीज़ें क्या हैं कि जो रजब के महीने में की जाती हैं दीन समझ करके, हालांकि शरीय एतबार से उनका सबूत नहीं है। उनमें से पहली चीज़ है सलातुल अल्फिया, हज़ारी नमाज भी इसको कहा जाता है। यह रजब के शुरू में पढ़ी जाती है और इसके ताल्लुक से अकीदा यह होता है कि आदमी ये दो रकात पढ़ ले, इन रकातों में फुला फुला सूरतें पढ़ ले, जैसे कुलवल्ला शरीफ पढ़ ले, तीन बार पढ़ ले, या कोई दूसरी सूरत ख़ास सूरत पढ़ ले, तो उसको हज़ार रकतों के बराबर सवाब मिलता है। सोशल मीडिया पे बहुत सारे फ़ोटोज़ घूम रहे हैं ऐसे, एक फ़ोटो के अंदर लिखा था कि जो रजब की पहली तारीख का रोज़ा रखे ऐसा है जैसे दो साल रोज़े रखने के बराबर, और जो दूसरी रजब का रोज़ा रखे उसका सवाब ऐसा है जैसे एक साल के रोज़े के बराबर, और जो तीसरे दिन का भी रोज़ा रखे तो ऐसा है जैसे एक महीने के बराबर सवाब। चलो ये तो हजम भी हो जावे। इससे आगे लिखते हैं कि जो इसको सेंड करे उसको 80 साल के रोज़ा का सवाब। तो रखने की क्या ज़रूरत है भाई, बस फिर तो फॉरवर्ड करते रहो, शेयर करते रहो, बस 80 साल की इबादत का सवाब मिल जाएगा आपको। मतलब ऐसे ऐसे फेंकते हैं कि ऐसे तो प्राइम मिनिस्टर भी नहीं फेंकते, सिर्फ शेयर करने पे 80 साल की इबादत का सवाब। क्या दीन इतना सस्ता हो गया है? तो इस तरह के जो फजाइल हैं इनका सबूत नहीं है। ऐसे ही एक सलाते उम्मे दाऊद के नाम से नमाज मशहूर है जो रजब के दरमियान में 14-15 तारीखों में पढ़ी जाती है, और इसकी फजीलत यह बयान की जाती है कि जो ये नमाज पढ़ ले तो उसको ऐसा सवाब मिलेगा जैसे हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को रोज़े रखने के बराबर। हज़रत दाऊद का ये मामूल था, एक दिन रोज़ा रखते थे, एक दिन नहीं रखते थे, एक दिन रखते थे, एक दिन नहीं रखते थे, ये उनका मामूल था ज़िंदगी भर का। तो जो ये रोज़ा ये नमाज़ पढ़ ले तो उसको उतना बड़ा सवाब मिलेगा। ऐसे ही सलातुर रगाइब, जिसे इसना अशरिया नमाज भी कहा जाता है, 12 रकतें हैं, 12 रकतों में ये ख़ास ख़ास सूरतें पढ़ लें, ऐसा कर ले वैसा कर ले तो अल्लाह ताला उसके ऊपर जहन्नम को हराम फरमा देते हैं।
इसमें ये सूरतें पढ़ लें, जो मांगोगे सब मिल जाएगा। अल्लाह से ज़बरदस्ती करवाई जा रही है, नमाज़ पढ़ लिया जी, मेरा काम होना चाहिए। अब तो इस तरह की जो ये चीज़ें हैं जिन्हें हम दीन समझ के कर रहे हैं, रजब के अंदर, रजब के ताल्लुक से कोई खुसूसी फजीलत, कोई खुसूसी नमाज, कोई खुसूसी वजीफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है। मैंने शुरू में अर्ज़ किया, सिर्फ दो बातें हैं, एक यकीनी है और एक का उतना पुख्ता सबूत नहीं है। पहली चीज़ इस महीने की हुरमत, जिसका अल्लाह तबारक व तआला ने तज़किरा फरमाया। दूसरी ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसा मनकूल है कि जब रजब का महीना आता तो आप एक दुआ कहते थे, अल्लाहुम्म बारिक लना फी रजब व शाबान व बल्लिगना रमज़ाना। ये दुआ आप पढ़ते थे, लेकिन मुहद्दिसीन फरमाते हैं कि इसका भी उतना पुख्ता सबूत नहीं है हुजूर से। इसलिए बेहतर यह है कि यूं ना कहा जाए कि हुजूर की तरह, ये हुजूर की हदीस है, क्योंकि इस रिवायत को जितने रावी नकल करने वाले हैं, किसी पे वज़ा का हुक्म लगाया गया है, मन घड़त रिवायतें नकल करता था, किसी के ऊपर ज़ईफ़ का हुक्म लगाया गया है, किसी को कज़्ज़ाब कहा गया है, तो इस रिवायत को जितने नकल करने वाले हैं सब के सब मजरू हैं। तो इसलिए एहतियात इसमें है कि इसको भी यूं ना कहा जाए कि हुजूर ऐसा क्या करते थे या ये हदीस है। हाँ, अलबत्त दुआ है, अच्छी दुआ है, तो आप दुआ मांग लो, उसमें हर्ज नहीं है। तो इन दो चीज़ों के अलावा बकिया जितनी सारी चीज़ें हम लोगों ने रजब में पैदा कर ली हैं, किसी का कोई सबूत नहीं है। वो चाहे नमाजें हों, वो चाहे मखसूस रोज़े हों, और वो चाहे मखसूस औराद व वज़ाइफ हों। बाज़ लोग ये समझते हैं कि रजब के महीने में अगर हम उम्रा कर लें, चाहे जिस नीयत से करें, तो हमारा वो मकसद पूरा होता है। कितने लोग हैं जो रजब में ट्रिप बनाते हैं, अभी तो बंद है, लेकिन ऐसे भी लोग हैं जो ट्रिप बनाते हैं, भाई हम जाएंगे रजब में, जाएंगे इस नीयत को लेकर के जाएंगे, उम्रा करेंगे, तो हमारा काम हल हो जाएगा। इसी तरीके से रजब की पहली रात में, अब तो गुजर गई, कि पहली रात को जिस नीयत से आदमी गुसल करके नया कपड़ा पहन करके दो रकात जिस नीयत से पढ़ेगा तो वो काम पूरा हो जाएगा। अब इस बहकावे में फंस जाते हैं वो लोग जो कर्जों के अंदर डूबे हुए हैं, जो अपने बिजनेस कारोबार के मारे हुए हैं, और वो औरतें जिनके ऊपर जादू टोने का शुबा होता है, और वो लड़कियां जिनकी बिचारियों की शादी नहीं हुई है, ये सारे लोग इस चक्कर में आकर के ये अमल करते हैं। बोले तो फिर मौका एक साल के बाद ही आएगा, लिहाजा बस कर लो। इसी तरीके से 27 रजब का रोज़ा, बाज़ लोगों में मशहूर है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मेराज हुई थी, शब मेराज, तो वह 26 की रात को हुई थी, तो इसलिए 26 की रात में जागरानी होती है, पूरी रात जागते हैं। यहाँ तक के बाद लोग ये कहते हैं कि जैसे शब कदर में जागने का सवाब है, वैसा ही सवाब शब मेराज में जागने का है। हालांकि रजब की 26 या 27 को हुई है इसका सबूत ही नहीं है। शब मेराज कौन से साल हुई उसमें इख्तिलाफ़ है, कौन से महीने में हुई उसमें इख्तिलाफ़ है, कौन सी तारीख को हुई उसमें भी इख्तिलाफ़ है। एक दो नहीं, पांच पांच सात सात अकवाल हैं, इस तारीख को, इस तारीख को, इस तारीख को, कौन कौन सी तारीख को करोगे जब इतने इख्तिलाफ आते। चूंकि ये वाकया हुजूर के हिजरत से पहले का है और इसमें कोई खुसूसी हुक्म नाजिल नहीं हुआ था कि जिसकी वजह से इसको याद रखा जाए। गालिबन हाफिज इब्ने हजर वगैरह से जब पूछा गया एक आलिम से कि ये बताएं कि शब कदर अफजल है या शब मेराज अफजल है, शब कदर अफजल है या शब मेराज अफजल है, तो फरमाया कि अगर देखा जाए उम्मत के हक में तो शब कदर अफजल है, क्योंकि उस रात में इबादत करने का सवाब जिक्र किया गया, अल्लाह ताला माफ़ फरमा देते हैं। और अगर देखा जाए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में तो शब मेराज अफजल है, क्योंकि इस रात में अल्लाह तबारक व तआला ने हुजूर को वो चीज़ें अता फरमाई जो किसी नबी को अता नहीं फरमाई। आसमानों की सैर कराई गई, जन्नत व जहन्नम की सैर कराई गई, अपने पास बुलाया गया, मुलाकात का शर्फ बख्शा, दीदार कराया गया,
نمازوں کا تحفہ دیا گیا، کچھ مخصوص قرآن کریم کی آیتیں، مخصوص چیزیں بتائی گئی، راز و نیاز کی باتیں کی گئی، تو حضور کے حق میں اس سے بڑھ کر کے رات نہیں ہے، امت کے حق میں کچھ نہیں ہے۔ شب قدر افضل ہے تو شب قدر میں عبادت کرو۔ تو لوگ کیا کرتے ہیں، شب معراج میں 26 اور 27 کو رات بھر جاگتے ہیں اور اگلے دن کا روزہ رکھتے ہیں۔ یاد رکھیں، دونوں ہی چیزیں غلط ہیں۔ شب معراج کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً 11 سال کا زمانہ گزارا ہے، 11-12 سال کا زمانہ۔ ایک روایت آپ کو صحیح نہیں ملے گی کہ جس میں رات میں عبادت کرنا کسی ایک صحابی کا، حضور کا تو چھوڑیے، آپ کے بعد سینکڑوں سال تک صحابہ زندہ رہے، تقریباً 100 سال سے اوپر تک صحابہ زندہ رہے، لیکن کسی ایک صحابی صاحب کو نہیں ملے گا 12-13 سال یا 100 سال کے عرصے میں کہ جس نے شب معراج کی رات، جس کو کہا جاتا ہے رجب، میں رات میں جاگرانی کی ہو یا اگلے دن کا روزہ رکھا ہو۔ اور جتنی روایتیں ملتی ہیں آپ تحقیق کیجئے، یا تو ضعیف، سخت ضعیف ہیں، یا تو من گھڑت ہیں، شیعہ لوگوں کی طرف سے آئی ہوئی ہیں۔ رجب کے اندر جہاں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، انہیں میں سے ایک ہے رجب کے کونڈے۔ یہ بھی مالدار ہونے کا ایک بہت سستا وظیفہ ہے۔ جو رجب کی 22 تاریخ کو منایا جاتا ہے، اور اس کے پیچھے ایک اسٹوری ہے، کیونکہ لوگ اس سے زیادہ اٹریک ہوتے ہیں نا، حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے۔ کوئی کمہار تھا، برتن بنانے والا، اس کے یہاں غریبی چل رہی تھی۔ حضرت جعفر کا وہاں سے گزر ہوا، وہ ان کی بیوی کہہ رہی تھی بڑے واندے ہیں، فقر و فاقے ہیں گھر میں۔ تو حضرت جعفر نے جب یہ سنا تو پوچھا، آج کون سی تاریخ ہے؟ تو بتایا گیا، جی 22 رجب ہے۔ تو کہا کہ جو آج کے دن میرے نام سے مٹھائی بنائے، اور جو کونڈے ہوتے ہیں ان میں بھر کر کے مٹھائی کو تقسیم کرے، وہ جو چاہے گا من مرضی مراد پوری ہو جائے گی۔ بادشاہ بننا چاہے گا تو بادشاہ بن جائے گا، جو چاہے گا وہ اس کو ملے گا جو میرے نام سے یہ کرے گا۔ اس نے وہ کیا تو اس کی مراد پوری ہو گئی، مالدار ہو گئی۔ اب اس چکر میں اللہ نے جن کو آزمائش میں ڈالا ہوا ہے مال کے اعتبار سے، وہ لوگ اس چکر میں آ کر کے یہ عمل کرتے ہیں۔ تو یاد رکھیے کہ کونڈوں کے اندر یا مٹھائی بانٹنے کے اندر وہ طاقت نہیں ہے کہ جو آپ کو مالدار بنا دے۔ ابھی میرے بھائی بتا رہے تھے، ایک آدمی نے ان سے اپنی پریشانی کا تذکرہ کیا، جی بہت مسئلہ ہے، کوئی ایسا بندہ بتاؤ جس سے تھوڑی مدد مل جائے۔ تو وہ کہہ رہے تھے، میں نے ان سے کہا، ہاں ایک آدمی ہے، مل جائے گا۔ کہ جی کون ہے بتا دو۔ کہ دیکھو جانا تم کو خود پڑے گا، میں تو نہیں جاؤں گا۔ کہ اچھا ٹھیک ہے، میں ہی چلا جاؤں گا لیکن آپ کا ریفرنس دے دوں گا۔ تو کہا کہ ہمارے ریفرنس کی بھی ضرورت نہیں ہے، تم چلے جاؤ بس۔ کہ جی وہ کون آدمی ہے ایسا جو مطلب ریفرنس کی بھی ضرورت نہیں ہے اور کام ہو جاتا ہے؟ تو کہا ایسا کر، وضو کرو، سامنے مسجد ہے، 2 رکعت پڑھو، اللہ سے مانگو۔ تو ہنسنے لگا، جی یہ کیا بات کر رہے، حالانکہ بات صحیح ہے اپنی جگہ، لیکن ایمان دیکھیے، اگر کسی آدمی کے بارے میں کہہ دیتے نا، فٹاک سے بھاگ کے جاتا وہ کہ ہاں اسے مل جائے گا، اور وہیں اسے کہتا مسجد میں جا تو ہنس رہا ہے۔ عجیب مینٹلٹی ہمارا ذہن بن گیا ہے۔ تو اس لیے اس کے اندر طاقت نہیں ہے کہ آپ مٹھائی بانٹ دو، یہ کونڈے تقسیم کر دو، اور یوں کر دو اور وہ کر دو تو مالدار ہو جاؤ گے۔ نہیں، جب تک اللہ سے نہیں مانگیں گے تب تک مسئلوں کا حل نہیں ہوگا۔ تو عرض کر رہا ہوں کہ رجب کا مہینہ چل رہا ہے، اس رجب کے مہینے میں یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ جن کا قرآن و سنت سے کوئی ثبوت نہیں ہے، اور یہ تمام نمازیں، روزے، وظیفے، رجب کے کونڈے، شب معراج میں جاگنا، یہ وہ تمام سب چیزیں ہیں جن کو ہم دین سمجھ کر کے کرتے ہیں، حالانکہ دین تو ہے ہی نہیں۔ اب جب یہ دین نہیں ہے اور ہم دین سمجھ کر کے کر رہے ہیں تو بتائیے کیا ہوگا۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، فلا تظلموا فیہن انفسکم، کہ ان مہینوں میں اپنی جانوں پہ ظلم نہ کرو۔ اتباع دین کی اصل بنیاد ہے، اتباع۔ ما آتاکم الرسول فخذو وما نہاکم عنہ فانتہو، کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کام کے کرنے کا حکم دیا
कर लो, जिस काम से मना किया रुक जाओ, ये असल दीन है। इससे एक इंच भी जो बंदा आगे पीछे हटा उसके ईमान का खतरा है। कोई बंदा कहने लगे जी नमाज पढ़ना कौन सी बुरी बात है, रोजे रखना कौन सी बुरी बात है, वजीफे करना कौन सी बुरी बात है। अपनी ज़ात के अंदर ये चीज़ें बुरी नहीं हैं, लेकिन जब एक ख़ास अकीदा इनके साथ जोड़ करके इन चीज़ों को किया जाएगा तो ये चीज़ गलत है। आपको सदका खैरात करना है कीजिए, किसने मना किया है, कभी भी करो, लेकिन रजब की 22 तारीख को ही करेंगे, मिठाई रजब की 22 तारीख को ही बांटेंगे, रात में इबादत शब मेराज में ही करेंगे, रोज़ा 27 रजब का ही रखेंगे, गुसल रजब की पहली रात में ही करेंगे, ये चीज़ गलत है। अब यूँ तो ज़ोर में 4 रकतें होती हैं, आप 6 पढ़ के बताओ, हालांकि नमाज पढ़ना कोई बुरी चीज़ थोड़ा ही है, आप 4 की जगह 6 पढ़ रहे हो तो सवाब ज़्यादा मिलना चाहिए ना, लेकिन आप 6 पढ़ोगे नमाज ही नहीं होगी। क्यों? क्योंकि हुजूर का तरीका नहीं है, हुजूर ने 4 कहा तो 4 ही पढ़ना है तो ही नमाज होगी, 6 पढ़ोगे नहीं होगी, भले ही आप कितने भी सवाब की नियत कर लें। तो दीन नाम है इत्तिबा का, जितना जैसे जब हुजूर से साबित है बस वो करना है, उसके अलावा अच्छी चीज समझ करके अगर हम करेंगे तो वही गलत है, और उसी से मना किया गया है हदीस में, इय्याकुम व मुहदसातुल उमूर, नई नई चीजें अच्छी समझ करके करने से बचो। शैतान कहां बहकाएगा, गुनाह को गुनाह बता करके कि गुनाह को दीन बता करके, जब मुझे पता ही है गुनाह है तो मैं तो खुद नहीं जाऊंगा वहां पे, लेकिन जब गुनाह को वो दीन बताएगा तो मैं चला जाऊंगा, बहक जाऊंगा। ये तो असल जो है समझने की चीज है। तो शैतान गलत चीजों को अच्छा बना करके, दीन बता करके, सवाब और नेकी का काम बता करके आपके सामने पेश करता है, और इसीलिए हम उसके बहकावे में आकर के गलत चीजें कर डालते हैं, ये समझ करके ये तो अच्छी चीजें हैं, इसमें कौन सी खराबी है। खराबी वहां नहीं है, जिस नियत से जिस मकसद से किया जा रहा है खराबी वहां है, नहीं तो आप पूरे साल खर्चा करो, पूरे साल रोजा रखो, रातों में जागो, किसने मना किया है, सवाब की चीज। तो इसलिए ये रजब का महीना चल रहा है, इसमें ये बहुत सारी चीज़ें जो अभी आपको बताई गई, उम्मत आज इनके अंदर मुबतला है, हालांकि ना सरकार से इनका सबूत है ना सहाबा से इनका सबूत है। आपने फरमाया था मेरे और मेरे सहाबा के तरीके पर चलना, कामयाबी उसी में है। अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाइर राशिदीनल महदीयीन। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के ताल्लुक से आता है कि जब उनको पता चला कि रजब में बाज़ लोग रोज़ा रखते हैं, आप उनके पास जाते थे, फरमाते थे मेरे सामने इफ्तार करो बैठ के, ताकि मुझे मालूम पड़े कि तुम इसको ज़रूरी समझ करके नहीं रख रहे हो, अपने सामने उनसे इफ्तार करवाते थे, करो इफ्तार, रोज़ा तोड़ो मेरे सामने, क्योंकि जहाँ शुबा हो गया ज़रूरी समझ कर कर रहा है हालांकि ज़रूरी नहीं है, तो वही चीज़ गलत आएगी। तो ये जितनी चीज़ें हमारे अंदर फैली हुई हैं इन सब से हमको बचना है, समझना है दीन क्या है, हुजूर क्या लेकर के आए थे, हम क्या कर रहे हैं, हुजूर का मंशा क्या था, मकसद क्या था। जब ये समझ में आ जाएगा इंशाल्लाह तमाम बातें अपने आप समझ में आ जाएंगी, वरना ये चीज़ें वो हैं कि न जाने हमारी ज़िंदगी भर के तमाम आमाल का ज़ाय बर्बाद कर दें, एक छोटा सा अमल और ज़िंदगी की पूरी मेहनत पर पानी फिर जाता है। इसलिए हर उस अमल से हमको बचना है जो शक में लेकर के आता हो, या जो हमारे ईमान या हमारे आमाल के ज़ाय बर्बाद होने का ज़रिया बने। अल्लाह तबारक व ताला हम सब की हिफाजत फरमाए, नेक आमाल की तौफीक नसीब फरमाए, आमीन सुम्मा।